यह इनको कंपनी की ड्रिल मशीन है। ये बाइक के नट बोल्ट खोलने में अच्छी तरीके से काम आती है, बहुत अच्छी है ये। इसके साथ ये चार्जर दिया गया है, 2 बैटरी है, एक बैटरी इसके अंदर ये है। ये 32 नंबर तक नट आराम से खोल देती है। ये दोनों तरफ चलती है। इसके आरपीएम कम ज़्यादा हो जाते हैं, उल्टी और सीधी दोनों साइड चलती है ये। इसको बैटरी को लगा के दिखाते हैं आपको। ये देखो, इसको जितना दबाएंगे उतने इसके चक्कर कम ज़्यादा हो जाते हैं। ये देखो, ये कम हो गए, इसको और दबाते हैं, ये देखो ये फुल होगी। इसे उल्टा घुमा सकते हैं, सीधा भी घुमा सकते हैं। ज़बरदस्त क्वालिटी है। इसका ये चार्जर दिया गया है बैटरी चार्ज करने के लिए। ये गोटी सेट आता है इसके साथ में, एक छोटे वाली गोटी आती है। ये 5200 के रेंज में आपको मिल जाएगा। ये 5200 रुपये में। ऑनलाइन इसका रेट है 6500 रुपये।